हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे स्टेज ऑफ कंबशन के बारे में। इसके पहले हमने देखा था डीजल इंजन के वर्किंग के बारे में, डीजल इंजन वर्क कैसे करता है। उसका एनिमेटेड वीडियो मैंने आपको इसके पहले वाले वीडियो में दिखा दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कंबशन के बारे में, कंबशन कैसे कैसे होता है।